प्लेन को छोड़कर कूदने पर पायलट तो बच जाता है, लेकिन 100 करोड़ का प्लेन तबाह हो जाता है। तो फिर पायलट को क्या सजा मिलती है, आइए जानते हैं। दरअसल इमरजेंसी होने पर पायलट अपनी जान बचाने के लिए सीट इजेक्शन सिस्टम को एक्टिवेट कर देते हैं, जिससे सीट के नीचे लगा रॉकेट लॉन्च होता है और पायलट को सीट के साथ हवा में 100 फीट ऊपर प्लेन से दूर बहुत तेजी से फेंक देता है, जिसमें पायलट पर 14 से 20 तक का ग्रेविटी फोर्स लगता है और इतने फोर्स से पायलट